ये एक ऐसा फॉल्ट है जिससे आपकी गाड़ी मिसिंग नहीं छोड़ सकती। फॉल्ट क्या है, करीब आए ज़रा। ये इसकी क्रैंक वाली पुली है जहाँ से क्रैंक सेंसर सेंस करता है। इसके ये पॉइंट आपको नज़र आ रहे होंगे, सारे ठीक हैं। सिर्फ एक ऐसा पॉइंट, ये वाला, ये पॉइंट टूटा हुआ है। जब तक ये पॉइंट क्लियर नहीं होगा गाड़ी ठीक नहीं होगी और मिसिंग नहीं छोड़ती। ये तो एक आम बात है और इन आम बातों में हर बार एक नया फॉल्ट निकलता है। ये बलिनो, इसके अंदर एक छोटा सा फॉल्ट जो आपके साथ शेयर करेंगे। अक्सर दोस्त जब बलिनो का काम करते हैं या ये बलिनो का टाइमिंग बेल्ट टूटे या इसका चैम्बर जो होता है उसको खोल के दोबारा लगाएं जब, तो गाड़ी मिसिंग नहीं छोड़ती। 2 सिलेंडर काम करते हैं, 2 नहीं करते। मैंने इस गाड़ी के टेम्पर चेक किए, कोयले चेक की, प्लग चेक किए, इंजेक्टर चेक किए, गाड़ी का फॉल्ट नहीं जा रहा था। मैंने गाड़ी का केम सेंसर चेंज किया, क्रैंक सेंसर चेंज किया, क्रैंक सेंसर का गैप चेक किया कि गैप इसका जो है वो कंप्लीट ज़्यादा तो नहीं है, वो भी ठीक निकला। 4 प्लग में करंट मुसलसल आ भी रही थी, सिर्फ 2 इंजेक्टरों में पल्स नहीं थे आ रहे। ये फॉल्ट है वो। ये एक ऐसा फॉल्ट है जिससे आपकी गाड़ी मिसिंग नहीं छोड़ सकती। फॉल्ट क्या है, करीब आए ज़रा। ये इसकी क्रैंक वाली पुली है जहाँ से क्रैंक सेंसर सेंस करता है। इसके ये पॉइंट आपको नज़र आ रहे होंगे, सारे ठीक हैं। सिर्फ एक ऐसा पॉइंट, ये वाला, ये पॉइंट टूटा हुआ है। जब तक ये पॉइंट क्लियर नहीं होगा गाड़ी ठीक नहीं होगी। या तो ये पुली चेंज करनी पड़ेगी। अगर आपने पुली चेंज नहीं करनी तो फिर आपको ये पुली का पॉइंट नया बनाना पड़ेगा और फिर आपकी गाड़ी ओके होगी। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्ट्रिशियन एंड कार एसी, ये गाड़ी हो, कोई भी गाड़ी हो, जिस जगह पे भी हो, आप अगर अल शरीफ ऑटो पे आ जाते हैं तो इंशाल्लाह आपकी गाड़ी का फॉल्ट अल्लाह के हुक्म से क्लियर करेंगे। बंदा, मैं अपने आप को ये नहीं कहता कि मैं क्लियर करूँगा, अल्लाह के हुक्म से जो भी करेंगे काम अल्लाह के हुक्म से करेंगे। ये इसका जो फॉल्ट निकाला, इससे पहले भी बड़े गंभीर बड़े गहरे फॉल्ट निकाले हैं। तो क्या है कि दिल लगा के काम करने का ये नतीजा होता है। फॉल्ट छोटा सा है, ये एक छोटा सा फॉल्ट है, आपको नज़र आ रहा होगा। अभी जो है मैं इसको क्लियर करके लगाऊंगा और इंशाल्लाह गाड़ी ओके हो जाएगी। गाड़ी को स्लो पे खड़ी नहीं थी होती, 2 इंजेक्टर काम नहीं थे करते। 2 इंजेक्टर काम करते थे और एक्सीलेटर देने से गाड़ी थोड़ी सी एक्सीलेटर पकड़ती थी फिर बंद हो जाती थी। इस तरह ही फॉल्ट था। अभी इंशाल्लाह ये क्लियर करेंगे, गाड़ी क्लियर हो जाएगी। अगर आप दोस्तों की भी गाड़ी के अंदर कोई फॉल्ट है, अगर मैं कॉल नहीं उठाता तो मेरे जो स्क्रीन पर आपको व्हाट्सएप नज़र आ रहा है नंबर, इस पे व्हाट्सएप करें। इंशाल्लाह आपके SMS का रिप्लाई करेंगे और आपको आपकी गाड़ी का काम जो है वो इंशाल्लाह आपके एतमाद के मुताबिक करेंगे। ये पुली की लोकेशन क्या होती है ज़रा दिखा दें। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्ट्रिशियन एंड कार एसी, ये इसकी केम की पुली है और इसकी क्रैंक की पुली इस जगह पे लगी होती है, ठीक है। और यहाँ से इसका क्रैंक सेंसर जो है ना, ये इस सुराख से लगा होता है, ठीक है। अभी माशाल्लाह हम गाड़ी को क्लियर कर देंगे। अल शरीफ ऑटो के EFI इलेक्ट्रिशियन एंड कार करने के बाद अभी हम गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और आपको करवाते हैं चेक। करें गाड़ी स्टार्ट जी। ये देखिए अभी गाड़ी की मिसिंग वगैरह हर चीज़ क्लियर है, कोई मसला कोई मसाइल नहीं है। बंद कर दें गाड़ी। अगर आपकी गाड़ी भी है कोई ऐसी जो कि स्टार्टिंग में प्रॉब्लम कर रही है, बलिनो, लियाना, सेंट्रो, कोई कंपनी की गाड़ी हो, अगर तंग कर रही है तो आप हमारे नंबर पे व्हाट्सएप पे रब्ता करें या गाड़ी ले आएँ। इंशाल्लाह आपकी गाड़ी का काम ओके हो जाएगा। मिसिंग वगैरह, इसके बाद एवरेज वगैरह, टोटल ऑल गाड़ी का काम जो भी है, सस्पेंशन का, इंजन का, कंप्यूटर का, वायरिंग का, इंशाल्लाह ओके कर देंगे। अल शरीफ ऑटो के EFI इलेक्ट्रिशियन एंड कार सी लोकेशन है हमारी हाफिजाबाद की, जो कि गुजरांवाला के साथ मोटरवे से आए तो पोर्ट सर्वर या खानगा डोगरा इंटरचेंज से आपको आना पड़ेगा।